अमित जी, आपका कॉल आ रहा है, प्लीज़ कॉल उठा लीजिए। अमित जी, आपके चाहने वाले ने आपको कॉल किए हैं, प्लीज़ आइए देखिए और जल्दी से फ़ोन पिकअप कीजिए। लाखों मिलते हैं इस ज़माने में, पर अमित जी आपके जैसा कोई ना मिला हमें। प्लीज़ अमित जी जल्दी से आइए, फ़ोन देखिए और रिसीव कर लीजिए। आपके चाहने वाले ने आपको तहे दिल से याद किया है, प्लीज़ आइए, फ़ोन देखिए और उठा लीजिए। प्लीज़ पिकअप द कॉल अमित जी, प्लीज़ जल्दी से आइए, फ़ोन देखिए और उठा लीजिए। आपके चाहने वाले ने आपको कॉल किए हैं, प्लीज़ आइए और उठाइए। प्लीज़ पिकअप द कॉल अमित जी।